गत रात्रि हुई भारी बारिश से बदाऊं गांव के बन्नूगाड़ में भारी उफान आने से पुल क्षतिग्रस्त, खेतों के भी क्षतिग्रस्त होने की आशंका। सालरा ग्राम पंचायत के अंतर्गत बन्नूगाड़ में गत रात्रि भारी वर्षा के बाद नदी का बहाव बढ़ गया, जिस कारण बदाऊं गांव के खेतों को भी भारी नुकसान हुआ। सालरा गांव के ही सामाजिक कार्यकर्ता सतीश डोगरा ने बताया कि इस बाबत तहसीलदार मोरी व उप जिलाधिकारी कुरोला को भी सूचित कर दिया गया है। उन्होंने नुकसान को देखते हुए प्रशासन से त्वरित कार्रवाई करने का अनुरोध किया है।